मेरे साथ तो मेरे कजन ने पहले प्यार किया था। हाँ ये मर गई तो भाई फिर इस बार कजन तो एक दूसरे की अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद आप सब जैंगो चल रहे होंगे। तो सीन कुछ ऐसे है कि 4/14 पे शानी भाई कॉल आती है, यार पिंडी जाना है, दोस्त ने गिफ्ट भेजा। मैंने कहा चलो फ्री है चले जाते हैं। तो चले देखते हैं शानी भाई की दोस्त ने इनके लिए क्या भेजा। स्टे ट्यून। जी तो हम पहुंच गए फैज़ाबाद पुल। ये पुल किसी भी तारुफ का मोहताज नहीं है, क्योंकि किसी पॉलिटिकल पार्टी को जब भी दिल करता है तो ये पुल बंद कर दिया जाता है, क्योंकि ये इस्लामाबाद पिंडी का मेन पुल है जिसके ज़रिए आमदोरफ्त होती है। और अगर यही बंद कर दिया जाए तो सारी ट्रैफिक जाम हो जाती है। तो इसीलिए जितनी पार्टीज़ वगैरह हैं उनका रुख या तो डी चौक होता है या तो फैज़ाबाद पुल होता है। 27 दिसंबर 2007 के जलसे में शहीद बेनज़ीर भुट्टो को इसी हॉस्पिटल लेके आया गया था, लेकिन वो रास्ते में ही जामर ना हो सकी। यार आपस की बात है, व्लॉग कम हिस्टोरिकल लेक्चर ज़्यादा नहीं लग रहा। खैर अब क्या कर सकते हैं। तो फाइनली हम पहुंच गए गोल गेस्ट हाउस। गोल से मुराद उनका गेस्ट हाउस गोल नहीं है, ये गोल इनके गांव का नाम है।
अच्छा सीन ऐसा है कि जब अनबॉक्सिंग करते शानी तो एक सीन हो गया था बहुत फजूल सा, तो वो क्या हुआ सीन वो आप देख लें। अल्लाह तुझे मुरादा पूरी करे, अल्लाह बीमारी को बचावे, अल्लाह परेशानी को बचावे, खुदा खैर करे। रात दियो मैनू क्या किसी के लिए गिफ्ट लाए? हाँ गिफ्ट आया। तेरा लिए तुम उसके साथ प्यार करते हो, वो तेरे साथ करता है क्या? प्यार ना प्यार नहीं करते। क्या करते हो? ये भाई हो या क्या हो? तो क्या बना रहे हैं? हैं? ये वीडियो बना रहे हैं। नहीं कजन हो, हाँ। कजन भी आपस में प्यार करते हैं ना। मेरे साथ तो मेरे कजन ने पहले प्यार किया। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये? हाय मर गई तो भाई फिर इस बार कजन तो एक दूसरे के साथ ज्यादा प्यार करते हैं। बाय बाय टाटा गुड बाय।